हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आजकल सर्दी का मौसम चल रहा है, जिसके कारण लोगों में जो प्रॉब्लम देखने को मिल रही है वो है कॉमन कोल्ड। लोगों में ज़्यादातर कॉमन कोल्ड हो रही है, इसके साथ ही खांसी भी आती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कॉमन कोल्ड के ट्रीटमेंट के बारे में, यानी कि इसमें कौन कौन सी मेडिसिन दी जाती है कोल्ड एंड कफ को ठीक करने के लिए। साथ ही हम जानेंगे इनके सिम्टम्स क्या क्या होते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखें, जिससे कि आपको पूरी नॉलेज मिल सके। वीडियो शुरू करने से पहले हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। कॉमन कोल्ड एक नॉर्मल बीमारी है जो कि वायरस के द्वारा फैलती है। यह एक कम्युनिकेबल डिसीज़ है। कॉमन कोल्ड एक प्रकार की एलर्जी भी होती है। जब हमें किसी प्रकार की एलर्जी होती है तो इसके कारण भी हमें कॉमन कोल्ड हो जाती है। चलिए अब हम इसके सिम्टम्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसके सिम्टम्स की बात करें तो रनिंग नोज़, यानी कि जब भी हमें कॉमन कोल्ड होता है तो ऐसे में हमारी नाक बहने लगती है। स्नीजिंग, यानी कि हमें छींक आती है। इसके साथ ही थ्रोट पेन रहता है, यानी कि हमारे गले में दर्द रहता है। इसके अलावा जुकाम रहता है और खांसी भी आती है। इसके साथ ही फीवर रहता है। जब भी कॉमन कोल्ड होता है तो ऐसे में फीवर हो जाता है और इसके साथ ही पूरे शरीर में दर्द और हरारत रहता है। इसके अलावा हेडेक भी रहता है, हमारे सर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। चलिए अब हम इसके ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं। अगर किसी पेशेंट को कॉमन कोल्ड होता है तो ऐसे में कौन कौन सी मेडिसिन दी जाती है। दोस्तों, सर्दी होने पर सबसे पहले आपको टिंचर बेंजोइन को गर्म पानी में मिक्स करके उसका भाप लेना चाहिए। बेसिकली ये रिलीफ करता है हमारे गले के खराश को। इसके साथ ही ये कफ को रिमूव करता है। इसका यूज कॉमन कोल्ड और एयरवे के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए किया जाता है। एंड इसके साथ भी नोज़ क्लियर नज़ल ड्रॉप दिया जाता है। बेसिकली ये तब यूज होता है जब हमारी नाक बंद हो जाती है म्यूकस के कारण, तो ऐसे में नज़ल ड्रॉप दिया जाता है। इसके साथ ही नज़ल ड्रॉप हमारे नज़ल के हाइजीन को भी क्लियर करता है। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे आपको अपने नाक में डालना होता है सुबह शाम 3 दिनों तक। कॉमन कोल्ड के ट्रीटमेंट के लिए टैब जाइजल एलर्जी 5 mg दिया जाता है कोल्ड को ठीक करने के लिए। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे दिया जाता है 1 टैब ओडी, यानी कि दिन में एक बार 3 दिनों तक दिया जाता है। बेसिकली इसे आपको रात में लेनी चाहिए, क्योंकि इसे लेने से हमें नींद आती है। बेसिकली ये एंटी एलर्जिक होता है जो यूज होती है कॉमन कोल्ड को ठीक करने के लिए। एंड इसके साथ में टैब लिम्सी 500 mg भी दिया जाता है। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे दिया जाता है 1 टैब बीडी, यानी कि सुबह शाम 3 दिनों तक इसे दिया जाता है। बेसिकली विटामिन सी हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। अगर किसी पेशेंट को कॉमन कोल्ड के साथ बुखार हो तो ऐसे कंडीशन में टैब काल्पाल 500 mg दिया जाता है फीवर को ठीक करने के लिए। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे दिया जाता है SOS, यानी कि जब ज़रूरत हो तब। अगर किसी पेशेंट को सेकेंडरी इन्फेक्शन हो तो ऐसे कंडीशन में कैब मॉक्स 500 mg दिया जाता है। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे दिया जाता है 1 कैब TD, यानी कि सुबह दोपहर शाम। अगर कोई पेशेंट ऐसा है जिसे कॉमन कोल्ड बार बार हो तो ऐसे कंडीशन में टैब राइनोसाल्विन दिया जाता है, जो लीवोसिट्रिजिन एंड मोंटेलिक्वास का कॉम्बिनेशन होता है। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे दिया जाता है 1 टैब डेली 30 दिनों तक। इसके साथ ही इम्यूनिटी पावर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए प्रोटीनेक्स पाउडर दिया जाता है। इसकी डोज की बात करें तो इसे दिया जाता है BD, यानी कि सुबह शाम। और इसके साथ ही टैब न्यूरोकाइंट दिया जाता है। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे दिया जाता है 1 टैब डेली 30 दिनों तक। अगर कोई पेशेंट ऐसा है जिसे कोल्ड के साथ में खांसी आ रही है तो ऐसे कंडीशन में सिरप दिया जाता है। सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि पेशेंट को किस टाइप की खांसी आ रही है, उसी के अकॉर्डिंग सिरप दिया जाता है। लाइक अगर किसी पेशेंट को सूखी खांसी आ रही है तो ऐसे कंडीशन में सिरप स्कोरिल डी दिया जाता है। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे 1 स्पून TD दिया जाता है, यानी कि सुबह दोपहर शाम। अगर किसी पेशेंट को मोइस्ट कफ, यानी कि बलगम खांसी आ रही है तो ऐसे कंडीशन में सिरप ग्रिलिंगटस BM दिया जाता है। इसकी डोज की बात करें तो इसे भी 1 स्पून TD दिया जाता है। अगर किसी पेशेंट को काली खांसी आ रही हो तो ऐसे में सिरप ग्रिलिंगटस CD दिया जाता है। इसकी डोजेज की बात करें तो इसे भी दिया जाता है 1 स्पून TD।
दोस्तों ये थी कुछ मेडिसिन जो यूज होती है सर्दी और खांसी को ठीक करने के लिए। आई होप दोस्तों इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।